ये है क्लास डी का 3116 D2 बोर्ड। इसमें कि 2 IC मिलती हैं, एक सबवूफर के लिए काम आती है, एक लेफ़्ट राइट स्पीकर बजाने के लिए काम आती है। यहाँ पे 8 वोल्ट से लगाकर आप 24 वोल्ट तक सप्लाई दे सकते हैं DC का। इसमें एक प्रॉब्लम है, इसमें इनबिल्ट ब्लूटूथ नहीं आता है। कोई भी इनबिल्ट ब्लूटूथ लगा सकते हैं। यहाँ से देखिए कनेक्टर दिया हुआ है, यहाँ पर आप लगा सकते हैं। अगर आप 12 वोल्ट से चलाते हैं तो यहाँ पर 7805 का यूज़ कर सकते हैं IC का। अगर इस तरीके की कोई बैटरी पैक का यूज़ करते हैं, ये एक 20 वोल्ट की बैटरी है, तब 7805 इसमें काम नहीं करेगी। इसके लिए आपको 2 IC लगानी पड़ेगी, 78012 उसके बाद 7805 ब्लूटूथ को पावर देने के लिए। ब्लूटूथ स्पीकर बनाने वाला हूँ, इसको इस बोर्ड को लगाकर और बैटरी में यही लगाऊंगा।